तो भाई रात के बज रहे हैं 1 और नोएडा सेक्टर 62 IGL CNG से मेरी ट्रिप स्टार्ट हो गई है। मेरी फेवरेट कार अर्टिगा में, क्योंकि ये CNG वाली है तो काफ़ी कॉस्ट इफ़ेक्टिव पड़ता है पूरा टूर। तो ये मेरा 5 डे का टूर है उत्तराखंड का, जिसमें हम लोग पूरा उत्तराखंड एक्सप्लोर करेंगे। तो लेट्स सी। अभी हम लोग का अगला स्टॉप होगा सीधे गजरौला। गजरौला से मैं आपको कनेक्ट करूँगा दोबारा। और चलो अभी फ्यूल वगैरह हम लोग करते हैं। तो भैया ऑलमोस्ट 2 घंटे के बाद हम लोग पहुंच चुके हैं गजरौला। ऑलमोस्ट 125 किलोमीटर पड़ता है ये नोएडा से। और ये कैथल ढाबा है यहाँ पे हमने एक छोटा सा हॉल्ट लिया है 15-20 मिनट का चाय वगैरह का। और इसके बाद हम लोग अमरोहा होते हुए जिम कॉर्बेट रामनगर से जाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली सुबह 5, रात के 3 बजे हो या सुबह के 4 या 5। एक चाय काफ़ी होती है आपको रिफ़्रेश करने के लिए। ये अमरोहा वाला रास्ता है जो कि कांट होते हुए काशीपुर निकलता है ठाकुर द्वारा। ये तो दोस्तों फाइनली एक लंबे सफ़र के बाद हम लोग अपनी डेस्टिनेशन पहुंच गए। मैं सुबह 11 बजे पहुंच गया था उत्तराखंड। अभी मैं जहाँ पे हूँ इस जगह को द्वाराहाट कहते हैं। खूबसूरत सी जगह देखिए। तो थोड़ा लंच करके रेस्ट करके अभी शाम के 5:30 बजे मैं फ़्रेश हुआ और गाड़ी लेके ऐसे ही थोड़ा निकल पड़ा घूमने के लिए। तो एक बहुत ही खूबसूरत सा एक मंदिर मुझे दिखा ऊपर, ये देखिए। यहाँ से रास्ता है, ये टॉप में मंदिर है। इसकी काफ़ी मान्यता है। यहाँ के लोकल लोगों से भी हम बात करेंगे। तो लेट्स सी, ऊपर चलते हैं। आइए, ये भगवान शिव का मंदिर है और यहाँ पे शिव जी को सैम बाबा के नाम से भी लोग जानते हैं और बुलाते हैं। तो देखिए टॉप में मंदिर है, ये इसका प्रवेश द्वार है और ये बिल्कुल पहाड़ी के टॉप में है। ये देखिए, एक खूबसूरत सा 360 डिग्री व्यू दे रहा हूँ मैं आपको। काफ़ी पुराना मंदिर है ये, काफ़ी मान्यता है इसकी। लोग यहाँ पे आते हैं, पूजा करते हैं अपने शुभ काम से पहले। ये देखिए, तो हम यहाँ के लोकल लोगों से कुछ बात करके और पूछते हैं इस मंदिर के बारे में। तो ये हैं यहाँ के लोकली और इनके दादा परदादा के टाइम से लोग यहाँ पे आसपास गांव में रह रहे हैं। आइए कुछ मंदिर के बारे में जानते हैं इनसे। हाँ जी भैया, आपका नाम क्या है? उसका कान पाल। अच्छा, तो ये कुछ मंदिर के बारे में बताइए, हमें काफ़ी मान्यता सुनी है इसकी। हाँ, यहाँ पर साक्षात सैन देवता के दर्शन होते हैं तो सच्चे सैम मन देवता, से। शिव जी को ही सैम देवता बोलते हैं शिव ना? जी को नहीं, साईं बाबा सैन देवता। साईं बाबा को बोलते हैं? हाँ। अच्छा, मुझे किसी ने बताया शिव जी को सैम देवता बोलते हैं। शिव जी का ही रूप मान दो आप, शिव नहीं तो जी साईं का, बाबा का रूप हो से हो। अच्छा साक्षात हो यहाँ पर। अच्छा। सच्चे मन से आओ तो जो आपकी इच्छा है वो अवश्य पूरी होगी। और ये कितना पुराना है मंदिर? ये तो कम से कम 100-150 साल पुराना मंदिर है। 100-150 साल पुराना मंदिर मंदिर। नहीं, इसको धुनी बोलते हैं। धुनी बोलते हैं? तो हाँ। धुनी और मंदिर में क्या अंतर होता है वैसे? मंदिर में मूर्ति होती है, यहाँ धुनी बनी है, देखो अंदर उसकी लो, आप देख लो। अच्छा, ये धुनी जो देखो यहाँ पर। यज्ञशाला जो होती है। हाँ, यज्ञशाला नहीं, यज्ञशाला तो इधर बनी है। अच्छा, धुनी यहाँ पर राख रखी है इसके अंदर। ओके। ये तो इसको शूट कर सकते हैं हम लोग? ये देखिए, ये इन्होंने कुछ नई चीज़ बताई है कि यहाँ पे धुनी है। तो नॉर्मली मंदिर में मूर्तियाँ होती हैं, यहाँ पे ऐसे यज्ञशाला टाइप होती है कुछ, इसको धुनी कहते हैं। 22? अच्छा, 22 दिन तक तपस्या होती है धुनी की। एक टाइम खाना खाएगा, 2 टाइम नहाएगा। अच्छा, हाँ, खाना एक टाइम खाएगा सर, और 2 टाइम उसको नहाना पड़ेगा।
ओके, तो ये कुछ इसमें कुल देवता की होती है शायद धुनी हमेशा। अब उसको अलग से धुनी की है, ये सैन देवता की है, उधर कालिका मंदिर है, कालिका मैया की है, ओके। उसमें अलग होती है। नीचे एक नाला है यहाँ पर, उस नाले में पानी नहीं मिलेगा तुमको, तो जिस दिन यहाँ बैसे बैठेंगे उसमें ऑटोमेटिक अपना नाला में पानी आ जाएगा। अच्छा, तो एक और कुछ आकर्षक बात बताइए कि नौला, नौला मीन्स एक पानी का कुंड जहाँ से पूरे गांव के लोग पानी भरते हैं। नॉर्मली वो नौला सूखा रहता है, लेकिन जब इस धुनी में 22 दिन की पूजा होती है जो, ऑटोमेटिक उस टाइम उस नौले में अपने आप ही कहीं से पानी भर जाता है। गेट के वहाँ। तो उत्तराखंड में आए हैं तो इस टाइप की विचित्र कथाएं तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी, और ये चीज़ फैक्ट है, मानो या ना मानो ये रियलिटी है। और यहाँ पे और भी बहुत सारी इस टाइप की स्टोरीज है। यहाँ कम से कम 30 या 40 गाँव के आदमी आते हैं यहाँ। 30-40 गाँव के आदमी। हाँ, जिसमें बैसी होती है। तो ये बैसी कब होती है यहाँ पे? ये हरेली के आसपास होती है। मतलब कौन सा महीना? जुलाई में। जुलाई में। तो के बाद 16 जुलाई के बाद। कुछ भी चाहिए आप यहाँ जरूर उस समय देखिए। बिल्कुल कोशिश करेंगे, हमें पहले पता होता तो तभी आते हम लोग, कितनी अच्छी यहाँ पर रौनक रहती है, ताकि वो भी हम रिकॉर्ड कर पाते। बहुत अच्छी। इससे पुरानी वाली रिकॉर्डिंग है मेरे पास, अगर आप देखना चाहो तो हम आपको दिखा सकते हैं उसको। बिल्कुल, आप हमारे साथ शेयर करिए, हम लोग उसको अपनी वीडियो क्लिप में ज़रूर डालेंगे। तो दोस्तों, ये तो मैंने आपको एक छोटी सी कहानी सुनाई, जिससे कि आपको यहाँ के एक अमेजिंग फैक्ट्स के बारे में काफ़ी पता चला होगा। ऐसी काफ़ी सारी स्टोरीज हैं उत्तराखंड में, तो हम लोगों को कवर करते रहेंगे जैसे हम लोग अपनी डेस्टिनेशन में बढ़ेंगे एक के बाद एक। तो आज के लिए इतना ही, कल हम फिर से एक नई स्टोरी और एक नई डेस्टिनेशन के साथ मिलते हैं। बाय बाय। गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो सुबह के अभी 9 बज रहे हैं और ये मेरी ट्रिप का नेक्स्ट डे है। तो सुबह सुबह हम निकल पड़े थे यहाँ पे पहाड़ों में थोड़ा पर्यटन के लिए, घूमने के लिए, लेकिन सामने यहाँ पे हमारा रास्ता रोक दिया। कुछ कंस्ट्रक्शन चल रही है यहाँ पे पहाड़ों में, तो नीचे कुछ ऊपर जेसीबी मशीन चढ़ी हुई है और कुछ पत्थर वगैरह तोड़ के नीचे गिरा रहे हैं। इस वजह से हमारी जो जर्नी है यहीं पर ही रुकी हुई है, गाड़ी आगे बढ़ने नहीं दी यहाँ पे वर्कर्स ने। दोस्तों, जैसे कि हम बात कर रहे थे कि दिखने में ये पहाड़ जितने सुहावने लगते हैं, हमें काफ़ी अच्छा लगता है, आई कैचिंग चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ का रहन सहन उतना ही मुश्किल है। तो यहाँ के कुछ लोकल लोगों से हम बात करेंगे। आइए, एक यहाँ पे उन्हें, इनका नाम श्याम सिंह बिष्ट जी है, ये हमें बताएंगे कि यहाँ की दिनचर्या वगैरह कैसे बीतती है। हाँ जी, ये पंडित जी हमारे, ये बताएंगे कि कैसे यहाँ पे दिनचर्या बीतती है लोगों की, मार्केट वगैरह कैसी है और कितनी मुश्किलें आती हैं यहाँ पे रहने में। बताइए पंडित जी। यहाँ पे यह दूर की मार्केट है। अच्छा। ठीक है, लोग गाड़ी सुविधा है। हाँ, कोई पैदल चलता है। बिल्कुल। पैदल चलने से गाड़ी यहाँ अपना दूर दूर से आते हैं घर पे। अच्छा। यहाँ मार्केट पैदल चलना, पैदल का कई किलोमीटर पैदल चलना पड़ता है। आज तो रोड आ गई है। हाँ, ठीक है। हाँ, रोड आने के कारण लोगों को फायदा हो गया है, रोड में फायदा हो रहा है अब। बहुत फायदा हो रहा है। अच्छा, तो फिर इसमें पहले तो ऐसा था कि सड़क वगैरह नहीं थी, काफ़ी पैदल चलना पड़ता था, लेकिन आप बता रहे सड़कें आ गई, लेकिन रोड नहीं, लोग नहीं रह गए, लोगों से पलायन हो गए, पलायन हो गए रोड के चक्कर में। काफ़ी जगह जो लोग आके अपने मकान भी मजबूत बना रहे हैं, ये भी काफ़ी देखा जा रहा है। पहले तो ऐसा नहीं था। जब से लॉकडाउन लगा, हाँ, लोग काफ़ी घर पर आ गए, काफ़ी आ गए। ठीक है, काफ़ी घर पर आज घर का जीवनद्वार हो गया गाँव में, सबका अपने नए मकान तो बन गए हैं। ये चीज़ अच्छी हो गई है, मतलब होगी। और रोड के किनारे काफ़ी दुकानें भी खुल गई, काफ़ी दुकानें खुल गई हैं, रोजगार बढ़ गया थोड़ा बहुत, लोगों के लिए। लेकिन मेडिकल सुविधाएं अभी भी कमी है यहाँ पे। सुविधा बहुत कम है। हाँ, बस एक अगर वो हो जाता तो पहाड़ फिर संपन्न हो जाता। सरकारी अस्पताल में भी आज कोई सेवा उपलब्ध नहीं है। अच्छा अच्छा, ठीक है, खाली बने नाम के बने हैं, नाम के बने हुए। हाँ, मेडिकल और एजुकेशन, ये दो चीज़ हो जाती तो चीज़ें तो फिर पॉजिटिव जा ही रही है। अब देखो, आपकी उम्मीद है कुछ धामी सरकार से? देखो, उम्मीद तो लगा रखे हैं, सही चल रही है अभी फिलहाल? अभी ठीक चल रही है, अभी सही चल रही है। तो चलो, उम्मीद करते हैं कि धामी जी और यहाँ का पर्यटन वगैरह देखे, टूरिज्म देखे और ऐसी डेवलपमेंट करते रहे पहाड़ का, हम भी आते रहें, ऐसे वीलॉग बनाते रहें। धन्यवाद पंडित जी। भाई, अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग निकल रहे थे, तो उस रास्ते में ही मेरा होम टाउन, मेरा घर, यानी कि दादाजी के टाइम से जो हमारा गांव है, हमारी विरासत, वो यहाँ पे पड़ी। ये देख रहे हैं सामने वाइट कलर का छोटा सा, ये मेरा क्या कहते हैं, पुश्तैनी घर है यहाँ पे। और ये यहाँ की धुनी है, या आप बोल सकते हैं एक कम्युनिटी का मंदिर, जहाँ पे सारे अच्छे काम, शादियाँ या कुछ भी हो तो एक कुल देवता का मंदिर होता है। ये पूरे इस गांव का लोग आके यहाँ पे आशीर्वाद लेते हैं, बड़े बड़े सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं, काफ़ी कुछ होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे धुनी बोला जाता है,
मंदिर ही है, लेकिन धुनी का मतलब है वहाँ पे मूर्ति नहीं होती है, यज्ञशाला होती है बड़ी सी, उसी की पूजा होती है। तो और हर एक अपने अपने कुल देवता के नाम से उस यज्ञ में आहुतियाँ देता है और पूजा पाठ करते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल टॉप में है। ये मेरा होम टाउन भी है, मेरा गांव भी है, और बिल्कुल एकदम अभी दिन के 3 बज रहे हैं, लेकिन इतनी ठंडी हवा यहाँ पे आ रही है कि आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कितनी ठंडी है। किसी भी घर में यहाँ पे फ़ैन एसी वगैरह कुछ भी नहीं है। तो रात के 9 बज रहे हैं और हम अपनी ट्रैवल व्लॉग को आगे बढ़ाते हुए अगली स्टोरी पे आए हैं। यहाँ पे हमारे सामने यहाँ के एक मशहूर शेफ़ है, इनकी वीडियो हम आपको पहले भी दिखाते हैं। आज ये शायद एग करी बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं। यस, ओके। तो सर सबसे पहले तो अपना नाम बताएं। हैं क्या है? पीएमसी। इनका नाम पीएमसी है। अच्छा, पीएनजी। इनका नाम पीएनजी है और हम अपनी गाड़ी में सीएनजी भी भराते हैं। तो आज आप क्या ऐसा स्पेशल बना रहे हैं? आप दर्शकों को जानना चाहेंगे, हमारे दर्शक आपसे। हम बनाएंगे आज स्पेशल एग करी। एग करी बनाएंगे? अच्छा, तो ये पीले आलू भी हैं आपके पास और सफ़ेद अंडे भी है? बिल्कुल, दोनों का मिश्रण होगा इसमें। अच्छा, और ये बिल्कुल चूल्हे में बनाने वाले हैं गाँव के तरीके से। ये अरे अंडे की बात करो, कीड़ा वो भी रिकॉर्ड हो रहा होगा। चावल की खेती मेरे मामा का भी चावल का बहुत खेत है। ये भाभी धान तो है, ये चावल की खेती तो है। दे रहा हूँ एक से। तो भाइयों गुड मॉर्निंग। आज हम लोग अपना कौसानी का टूर कर रहे हैं। तो यहाँ पे कौसानी से थोड़ा और आगे निकल के बैजनाथ बैराज आता है। ये देखिए, एक बहुत बड़ी रिवर है जो कि यहाँ पे ऊपर सरयू नदी है। ये इसको भी सरयू नदी बोला जाता है, शायद यूपी की सरयू नदी है। यहाँ पे बैजनाथ मंदिर है शिव जी का, बहुत फेमस, काफ़ी पुराना टेम्पल है। देखिए जूम करके दिखा रहा हूँ आपको। और यहाँ से नदी बहती है, ये देखिए। तो गाइज़ वी आर बैक, और ये एक बहुत खूबसूरत सी शाम है कौसानी की। और ये देखिए, कौसानी मतलब बहुत बड़ा एक हिल स्टेशन तो नहीं है जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। लैंसडाउन की तरह है ये भी, जो कि एक छोटा सा मतलब शहर है, एक मार्केट है। लेकिन यहाँ का जो मेन व्यू पॉइंट है ना, जिसके लिए लोग यहाँ पे आते हैं, वो है सामने। अनफॉर्चुनेटली अभी हम लोग आपको हिमालय तो दिखा नहीं सकते क्योंकि पूरा फॉग हो रखा है, बारिश वारिश हुई थी। बट यहाँ से बताते हैं हिमालय बहुत ज़्यादा क्लियर दिखता है, बहुत ज़्यादा। और लोग यहाँ पे स्टे के लिए आते हैं, एक अच्छे स्टे के लिए, एक बहुत अच्छे मतलब दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलोर ऐसी जगह से लोग आते हैं यहाँ पे, जो कि मतलब अपने वर्किंग लाइफ से बिल्कुल फ्रस्ट्रेट हो चुके होते हैं और उनको एक पीस टाइम चाहिए होता है, एक बहुत अच्छा स्टे चाहिए होता है। सो दे यूज्ड टू कम एट दिस प्लेस, और वो सारा एक बहुत अच्छा टाइम यहाँ पे बिताते हैं। मैं इस रिजॉर्ट पे रुका हुआ था। यहाँ पे काफ़ी खूबसूरत रिजॉर्ट्स भी हैं कुछ। ये देखिए, प्रतीक्षा करके रिजॉर्ट है, और अभी तो यहाँ पे ऑफ सीज़न चल रहा है, तो आपको बहुत जेन्युइन प्राइस मिल जाएगी। और मुझे इकलौता यही एक ऐसा रिजॉर्ट मिला यहाँ पे जहाँ पे सारी चीज़ अवेलेबल थी। यहाँ पे आपको हर टाइप के, हर कैटेगरीज़ के रूम है इनके पास, काफ़ी लग्जरी स्टे है। और रेस्टोरेंट इनका अपना है, किचन इन हाउस है, लाउंज, बार, हुक्का, एवरीथिंग इज़ देयर। एक पूरा पार्टी प्लेस भी है नीचे। तो ये देखिए, ये बिल्कुल इस मोड़ पे है कौसानी के नेक्स्ट, जो नीचे को रोड आती है बागेश्वर को, उस मोड़ पे ये है प्रतीक्षा हिमालयन रिट्रीट करके, एक बहुत खूबसूरत सा रिज़ॉर्ट। आगे और भी ऑप्शन है, ये टोटल आपके बजट के अकॉर्डिंग जो भी रिज़ॉर्ट आपको फिट करता है वहाँ पे जा सकते हैं, बट आई वुड पर्सनली रिकमेंड दिस वन। आइए अब मैं आपको मार्केट में लेकर चलूँगा, कौसानी की छोटी सी मार्केट है, वही मार्केट भी देख लेते हैं, और बाकी डिटेल्स मैं आपको वीडियो के साथ देता रहूँगा। तो गाइस ये कौसानी की मेन मार्केट है।
ये अभी हम लोग बिल्कुल सेंट्रल पॉइंट पे खड़े हुए हैं। यहाँ पे देखिए काफ़ी अच्छा सा रेस्टोरेंट है, यहाँ पे आप खाना वाना खा सकते हैं। ये देखिए यहाँ से 3 तरीके से रास्ता जा रहा है, 3 जगह रास्ता जा रहा है। एक तो ये राइट साइड जो कि रिजॉर्ट्स वगैरह के लिए जाता है, नीचे बागेश्वर के लिए भी रास्ता यही है। यहाँ पे बैजनाथ धाम भी बहुत फेमस मंदिर है। आई वुड पर्सनली रिकमेंड यू कि आप वहाँ जाइए। एक रिवर साइड मंदिर है वो, और ये एक ऊपर की ओर रास्ता जा रहा है माल रोड की ओर, और ये है रास्ता जहाँ से आप एंटर करेंगे कोसानी के लिए। ये देखिए मैं आपको एक 360 डिग्री व्यू देता हूँ यहाँ का। ये पूरी कोसानी मार्केट, छोटा सा प्यारा सा हिल स्टेशन है, हिमालय व्यू के लिए फेमस है, अपने लश ग्रीन नेचर के लिए फेमस है। एक पीस ऑफ माइंड अगर आपको चाहिए, एक बहुत अच्छा स्टे चाहिए, अगर आप एग्जॉस्ट हो गए हैं अपनी लाइफ से, वर्किंग कल्चर से, तो एक वीकेंड में कुछ टाइम निकाल के आप यहाँ पे आइए, यू विल फील मच बेटर, ट्रस्ट मी। ये देखिए यहाँ पे काफ़ी सारी गाड़ियाँ भी लगी हैं, ये यहाँ की लोकल टैक्सीज़ हैं, और ये दिल्ली तक भी जाती है, काफ़ी लोगों ने बताया। शॉपिंग के लिए यहाँ पे कुछ नमकीन वगैरह हैं, यहाँ की शॉल्स काफ़ी फेमस हैं, वो आप देख सकते हैं। चाय कॉर्नर, SBI ATM, मतलब उत्तराखंड में आप ये एक्सपेक्ट मत करना कि रात के 8, 9, 10 बजे तक शॉप्स खुली रहेंगी। 7 बजे, 7:30 बजे तक यहाँ पे मार्केट ऑलमोस्ट बंद हो जाती है, तो आपको जो भी अपनी शॉपिंग, डिनर वगैरह जो भी करना है उससे पहले ही कर लीजिए। और मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि आप जो भी होटल चूज़ करें, मेक श्योर पहले कंफर्म कर लेना कि इन हाउस किचन उनके पास है या नहीं है। वैसे ज़्यादातर रिजॉर्ट्स में यहाँ पे इन हाउस किचन है, क्योंकि यहाँ की मार्केट जल्दी बंद हो जाती है। स्टिल काफ़ियों में नहीं भी है, तो आप एक बार कंफर्म ज़रूर कर लीजिएगा। और ये देखिए वाई इट इज़ फेमस फॉर, भाई साहब एक पूरा पहाड़ आपको दिखेगा, नीचे खेत से लेके ऊपर टॉप तक। यहीं पर ही आपको हिमालय व्यू भी दिखेगा। मैं अपनी किस्मत बुरी बोलूँ या पता नहीं क्या, फॉग की वजह से, बारिश की वजह से हिमालय दिख नहीं रहा यहाँ से, अदरवाइज़ एक बहुत खूबसूरत व्यू आता है हिमालय का। ये देखिए बहुत ठंडी हवा है, बिल्कुल फ्रेश हवा है। यहाँ का हवा पानी काफ़ी है आपको रिफ़्रेश करने के लिए, शायद इसीलिए पहाड़ी लोगों की इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग होती है। तो भाइयों कौसानी से थोड़ा आगे जाके हमें एक खूबसूरत सा झरना मिला यहाँ पे ऑन द वे, जंगल के बीच में। ये देखिए, ओ आउटस्टैंडिंग आउटस्टैंडिंग, ये देखो बिल्कुल नेचर, ऊपर से पानी आ रहा, और ये पानी आपके घर में लगे हुए एक्वागार्ड्स और बड़े बड़े आरओ से ज़्यादा प्योर है और ज़्यादा बेटर है, सारे मिनरल्स इसमें। तो हमने डिसाइड किया कि यहाँ पे हम लोग एक चूल्हा लगा के मैगी बनाएं। ये देखिए सारे वेजिटेबल्स हमने ले लिए। ये मेरी यंगर सिस्टर है, टमाटोज धो के ला रही है, और यहाँ पे सारी तैयारी चल रही है मैगी बनाने की।